A very good afternoon to all. I, Dr. Advait Bhagade, Assistant Professor and Head, Department of Zoology, welcome you all for this webinar on behalf of St. Francis de Sales College, Nagpur, Maharashtra. Our college, established in 1956, is a Roman Catholic minority institution graded A by NAC with a score of 3.23. The Department of Zoology of our college caters to education for the undergraduate students. Our institution believes in holistic development of its students. With this noble goal, the students of zoology are always encouraged to explore different avenues of the co-curricular and extracurricular spheres of education and development under the aegis of their association, PEARLS. Students are our future, and sometimes there is a reversal of roles where they become our teachers and we get to learn something new from them. I have here with me my colleague Dr. Shireen Iqbal, who will be taking over the proceedings of the program at a later stage. She is assistant professor in zoology and coordinator of PEARLS. She joins me in welcoming you all. I take immense pleasure in welcoming Dr. Katie Thomas, our principal. Dr. Katie Thomas is a source of inspiration and a constant support for all the activities undertaken by us. He always encourages us to know more than we already do and continuously renew our thirst for knowledge. I now request Dr. Katie Thomas to inaugurate this webinar and speak a few words of encouragement. Sir, please. Thank you, Bhagada, sir. Good afternoon. Today, we have been connected on this platform for a webinar on identification, capture, and release of snakes. As humans, we are fortunate to be living on this planet with such a wide variety of flora and fauna. It is almost hard to believe that we have barely even scratched the surface of the number of plant and animal species that exist on the planet. Scientists are constantly discovering new plant and animal species in regions all around the world. Because of the vast number of species we have encountered, it is often wondered what each of their significance is on Earth. Reptiles and amphibians are great examples of animals that are often misunderstood. Around the world, snakes are often perceived as animals to be feared or hated. Unfortunately, the reality is that most of the amphipodes that surround the snakes are guarded by ignorance or misunderstanding. While snakes may not be the most popular animal on the planet, but there are actually many good reasons to respect snakes and even appreciate them. To list some are, snakes play an integral role in maintaining the balance in the ecosystem. Snakes are a natural form of pest control. Snakes are highly specialized predators which can exploit habitat and seek prey in areas where many other creatures could not. As a result, there are major predators or rodents in many parts of the world. By keeping number of rodents in check, they greatly reduce the spread of diseases like bubonic plague, which might otherwise cause major epidemics and untold death. Keeping rodent numbers in check is also essential to human survival, because left unchecked, rodents would destroy the majority of our food supply. One adult rattlesnake can eat 4,000 ticks each year,
via spray, thereby preventing multitude of disease from spreading. Current blood thinning medications are modeled after component of snake venom. The venom of rattle snails contain over 100 different proteins, each potentially capable of unlocking cures to many diseases. Scientists are currently researching 725 species of venomous snails, creating a virtually unlimited potential for cures for human disease. However, snakes are seriously under threat. Some snakes species have become threatened due to the habitat destruction, urban development, disease, persecution, unsustainable trade, and through the introduction of invasive species. As a result, we do not have to love snakes, but we can at least respect their right to exist without harm and appreciate their vital role in maintaining Earth biodiversity. Regardless of your feeling towards these legless creatures, one thing is certain: all reptiles and amphibians, including snakes, play a very important role in our life. Always keep in mind that snakes never attack humans. They act in self-defense when attacked by humans. You respect them, they will respect you. To elaborate further on this topic, I welcome the resource person, Sarpamitra, Mr. Saurav Satpute. I also welcome all the participants for the overwhelming response. I wish a grand success and hereby announce for the commencement of the webinar. Thank you. सर आपका माइक I'm sorry. Thank you, sir. Now I will come to the topic of this webinar. Ladies and gentlemen, snakes have always fascinated us right from our childhood. We have grown up hearing stories of snakes in their various roles, inspiring fear and respect in our minds for them. There have been several references to snakes right from the olden days of mythology. Be it the snake in the Garden of Eden, of snakes used as missiles or sarpastras, of the snakes coiling around and cooling the neck of Lord Shiva, of the comfortable bed provided by the Sheshnag to Lord Vishnu in the middle of Kshirsagar, or the shelter provided to the newborn Lord Krishna, or the menace of the giant snake Kaliya inhabiting the deep river pool of Kalindi in the Yamuna River. If we were to use more modern terminology, we find many of today's common terms in these stories. Exploitation, the churning of primal seas according to the myths, or Samudra Manthan using the king of snakes Vasuki as a churning rope, or of the fear-driven attempts at their mass extinction from the story of the campaign of King Janmejay to avenge the death of his father Parikshit, where 90% of the surviving clans of snakes have been said to be destroyed. And later in the same story, the term protection offered to the one surviving clan of Takshak and his descendants by Lord Indra. Friends, this is in no way an attempt to involve you or to get myself embroiled in some controversy on mythology. What I want to remind you is that even in real time, even today, snakes are still being exploited. They are exploited for food and aphrodisiacs in China, for their skins in Europe to make shoes and bags, and for their venom, of course, all over the world. Snake charmers have been catching snakes for centuries, exploiting them
to their own source of livelihood, and in the process subjecting them to untold miseries of captivity. It is only recently that these snake charmers have been legally banned in India. Added to all these woes of the snakes is our own ignorance. It is because of our lack of information, as Dr. Katie Thomas very rightly pointed out, that the first reaction that many of us show on seeing a snake is abject fear, assuming that it is poisonous without knowing, and then driving us to very cruelly and violently simply kill it. Snakes form an important part of our ecosystem, keeping in check rodents and frogs from overpopulating and disturbing its delicate balance. Human interference has severely affected biodiversity. Our ecosystems are showing the visible effects of our callous behavior today. Though major phenomena such as global warming, greenhouse effect, acid rain, or maybe climate change have become household words, their root cause lies in our disturbing and manipulating the many links in our ecological food chains, which have been causing irreparable loss to biodiversity. Friends, snakes are one such link. Removing the presumption from our mind that snakes are all dangerous or that we need to kill snakes as soon as we see them. This removal of this idea will help us to play a small part in the conservation of biodiversity. It was therefore felt that more information should be made available on snakes. And hence, ladies and gentlemen, this webinar on rescue and release of snakes. So now I take great pleasure in introducing my own student of BSc Semester 3, Mr. Saurabh Satpute, who is an accomplished Sarpamitra. He learnt his art of identifying rescue and releasing of snakes for their rehabilitation from his mentor, Mr. Ajay Kukadkar, who is the head of the NGO called PESA, or People for Environment and Safeguarding Animals, Gadchiroli. He has been rescuing and rehabilitating snakes, mostly in the Gadchiroli district of Maharashtra, for the past 6 years till he came to us in Nagpur. Let me tell you, Saurabh is a fearless young man of just 20 years, yet has a packed store of information that he can share with us. He did his schooling from Gadchiroli and passed his plus two examination from the Sindhuthai Porattivar College, Gadchiroli, in 2018. After trying a hand at engineering for a year, he gave it up because of his love for animals and enrolled with us as a student in 2019. I'm sure he will continue to do the good work and accumulate much more treasure of knowledge. I am also confident that he will involve his peers and train them in this noble work. May he someday, with others like him, play a vital role in conservation of our environment. Wishing him all the best, I request him now to begin his talk. Saurabh, please. Good afternoon, everyone. Myself, Saurabh Satpute, student of SFS College, studying at BSc second year. Respected principal, teachers, and all my dear friends, I welcome you all on today's webinar of snakes, where we are going to talk on introduction of snakes, their identification, how to rescue snakes and release them, and also we are going to see what are signs and symptoms of snake bite, or what to do if snake bites you, or also we are going to see what to do if snakes enter in your house. So let us start with an introduction of snakes. All over the world, there are total 3000 species of snakes, out of which 270 plus species are found in India. There are 60 venom snakes in India,
of which four most dangerous venomous snakes are found in India. They are Indian cobra, carrot, Russell viper, sauskel viper, and so on. There are 70 species of non-venomous snakes in India. The commonly found are Indian rat snake, common trinket snake, chicle-killed-bite snake, or killback snake. So let us start with morphology or identification of snakes. Snake morphology. As snake morphology means, every snake has different body, different shape, different structure. Also, the snakes have different colors, their types of scales according vary to their habitat or the particular species dwells in. All the characteristics, such as that the snakes find it to move easy or live in that particular habitat. Thus, we can know a lot about the habit of a particular species just by observing its external features closely. So let us start with size and shape of snakes. Every snake has different size and shape, different body. So first we are going to see slender narrow body. As you can see in the picture, the body of snake is very thin or slender. It is a snake, worm snake, which is found all over the India, which is found in rainy season mainly. It comes near human habitation as well as it enter in our houses also in rainy season. It's a snake which is underground species. Its narrow body makes it easy to move ground as well as on the earth. Now, the thick body snake. Thick body snake, the snake has cylindrical body and strong body, such as boa or python. It has large body as well as cylindrical body, so it can suffocate by coiling itself. It can suffocate the prey, so it will make him to not to take breath properly. Triangular body. Banded tail is a snake which has a triangular body. The body of this snake has a sloping roof. As you can see in picture, the body of this snake is has sloping roof, and its habitat is marshy areas as well as wetland. It's only found in Maharashtra in Gadchiroli. All over India, it's found in Assam and Uttarakhand. Long-bodied snake such as trinket snake, bronze-backed tree snake. These snakes are found on trees. This snake have large bodies. Their tail is also very large, as shown in the picture, and it helps them to move easily on branches of trees. These snakes are mostly found on trees. Flat body snake. Some snakes have floated body, are flattened laterally like that of fish. This make it easy for them to move about in water and marshes. Example, hook nose sea snake. So let us now see scales. There are basically three types of scales. First, there is a rough scale. The body of some snakes have rough scales, such as strip-killback, chicken-killback, sauskel viper, two have rough scales. Smooth scale. The body of some snakes are very smooth. As you can see in picture, the sand snake, stout sand snake, in Marathi it is known as Jarreti Sarp, which is also a snake which has smooth scale, and cobra also has a smooth scale. These snakes are found on narrow crevices and passage. This make them move fast and to live in passage. Vertiscale. The scales on the body of sea snake are raised and resemble the teeth on a file. This helps them to grasp slippery prey such as fish. Now, we are going to see the tails
of snakes. There are different tails of different snakes. Firstly, we are going to see round and short tail. As you can see, the tail, which is round and broad. It looks like a mouth, but it's a tail of banded crate snake or worm snake are also has broader tail. When the tail is round and shorter, it is difficult to differentiate the mouth from it. Standard tail snake. That snakes that dwell on trees have a long tail. That is almost a third of their total body length. This type of tail is useful to move easily through the branches. The snake also uses it to support its body by encircling the tail around the branch. Example, bronze-backed pea snake. Short or rough tail. As you can see, the tail of sand boa is rough, which has some small files on the tail, and the tail is also very rough. The body is also rough. The tail of some snakes are short and on which gill scales are present. These gills scales are rough, similar to the teeth of a file metal. Chamfer tail. As you can see in picture, the tail is slightly cut at an angle called chamfer. That's why the snake is also known as chamfer shield tail snake. Example, Mahabharishwar shield tail snake. Spiral shaped tail. Some aquatic snakes have a dorsal ventrally flattened tail that aid them in swimming. Example, sea snake. The head. Triangular head. Russell viper is a snake whose neck is smaller and his head is broader. So the appearance of head is look like a triangular. So the head of Russell viper is triangular headed. So it gives appearance triangular head. Russell viper and bamboo pit viper has triangular head. Cylindrical rounded head. A rounded head is seen in snakes that dwell underground as it helps them to burrow their way through the mud. The upper jaw is longer than the lower one. Example, red sand boa. Narrow elongated head. Tree dwelling snakes have an elongated head which facilitates their movement through leaves and branches. Example, vine snake, trinket snake. Fangs. Fangs of semi-venom snakes. These are located at the back of upper jaw beneath the eyes. The venom is injected by the grooves at the tip. Example, vine snake, ornate flying snake. Fangs of venomous snakes. These are located in front part of the upper jaw beneath the nostril. They are smaller and are immovable. Example, cobra and crate. Large folding fangs. These are located at the front of the upper jaw and are in a retracted state. When the mouth is closed, when attacking or catching prey, they are released. They can be seen to be very long. Example, Russell viper, bamboo pit viper. Molting. What is molting? Everyone has seen molting. Some of the people call in Marathi is kos. It is found near farmlands and as well as near our houses also. You have seen a semi-transparent white sheet which look like the skin of snakes. This is nothing but a layer of dead skin cells called a molt or mold. All snakes undergo a process called molting every 2 to 3 months, in which the old scales are discarded and replaced by new scales. Just before the snake is ready to molt, it stops feeding and becomes irritable
as a thin whitish layer. Its eyes are also great covers when the snake is on molt. The snake cannot see clearly. It stops feeding itself because it can't see anything, and it's very irritable and aggressive in that time. The snake tries to rough its body to a stones or branches of trees so it can remove the skin. When it ruptures, it starts from its mouth because first it free its head, then slowly it wriggles out and remove all the skin after it, such like it in an inverted socks. Sometimes in order to aid the shedding process, a snake immerses itself in water to soften the molt. The shed molt is whitish in color and light in weight, and one can see the impression of the scale pattern on it. The entire molting process is completed in about 10 days. Sometimes when weather condition, humidity or light are unfavorable, or when the snake is ill, the molt is not shed completely in one piece, but shed by bit. So let us start with non-venomous snakes. In all over India, there are mostly non-venomous snakes which are found near human habitation. So just we are going to see some snake in details which are commonly found or near to our human habitations. Firstly, worm snake. In Marathi it is known as vada. Its maximum length is 23 centimeters. Its identification is reddish brown color with a lighter underside, thin cylindrical body with closely placed shiny scale, tiny eyes. Its rounded tail has a pointed tip, one of the smallest snake in India. It's found all over the India, mainly it's found in rainy season in human habitation. It enters in everyone's house. Its main food is ants, termites, worms and insects. It lays 3 to 7 eggs that have an appearance of rice grain. Prefer to stay in soil or burrows, especially after heavy rain. Indian rock python. In Marathi, it is known as Asgar. Its maximum length is 24 feet 11 inch. The snake is heavily built and has dark brown blotches on it. The body color is a mixture of gray or of white or yellow pale brown. Underside is usually yellow pale. On its head, there is an arrow-shaped mark. The scales are very smooth and shiny. The snake has vertical pupils. It's found all over the India. And the snake, when coiled somewhat its way, it starts to feed it from its head. And the snake makes its prey to suffocate, so it can die as soon as. It can mainly stay in water up to 30 minutes, and the python coils around the prey and constrict it till it dies or suffocate. Then python swallow the prey whole, starting from the head. The mating season takes place in the month of January to March. 2 months later, the female lays around 20 to 80 eggs, incubating the eggs for 90 days. By coiling her entire body around them. It feeds small mammals like rat and deer, monkey, dogs, etc. Or sometimes humans also. Common sandworm, locally known as Durkia gonus. Its height is 3 feet 3 inch. It has brown color body with irregular blotches on it. Have rough scales on its body
It has a small blunt shaped tail. On the head, it also has some scales, rough scales. The eyes has vertical pupils. It's found all over the India except Northeast. Its main food is lizard, frogs, snakes, small birds, and sometimes small animals. The snake is very shy, and when disturbed or when touched by stick or hand, it hides its head. The female gives birth to 7 to 9 young ones from July to August. The young ones are around 8 cm long. It's a slow-moving and shy snake, which coils and hides its snake head under the body when disturbed, and when it is touched by stick or hand, it just strikes with a jerky movement and takes a bite. The snake breaks its teeth after a bite. Red sand boa. In Marathi, it's known as mandur. Its maximum length is 3 feet 3 inches. As people think that is a two-headed snake, where it has only one head and one tail. The tail looks like an head. It has dark red or brown coloration of body. It head with small eyes and vertical pupil. It's found all over the India. Its main habitation are coastal areas, forest dry scrub land, and rocky areas and villages. It feeds rat and other small animals, also lizard, geckos, or small birds that land on the ground. Breeding. The female boa gives birth directly to the young ones instead of laying eggs. Mostly, the female gives 6 to 9 young ones during the month of August to September. There are some misbeliefs that this snake has been sold on 24 carats. There are no such or anything about this snake. This snake is not being sold on 24 carats. There are only misbeliefs, as its name suggests. It prefers to stay in the earth, burrowing in the soft soil and surfacing to the ground mainly during rainy season. Ringed snake. In Marathi, it is known as Tuskar. जैसे कि आप देख सकते हैं, जो तस्कर सांप होता है वो अटैकिंग मूड में पूरी अपनी बॉडी को एक वेनमस स्नेक जैसे अटैक करता है. वो अपना मुंह खोल लेता है और पूरा ऐसे दिखाता है कि वो एक वेनमस स्नेक है, लेकिन ये पूरा एकदम बीन जहर वाला सांप है. इसकी जो बॉडी होती है ब्राउन कलर की होती है, कभी ब्राउन कलर की, और बैंड्स होते हैं इसके ऊपर, जिसके लिए इसको ट्रिंकेट बोला जाता है. जो इसके ऊपर बॉडी के हेड के ऊपर दो स्ट्रिप भी होते हैं, और एक इसका जो हेड होता है वो पॉइंटेड होता है, और राउंड प्यूपल्स होते हैं इसके आईज के, और इसके जो एक स्ट्रिप होती है ब्लैक कलर की, उसके आई के नीचे एक ब्लैक कलर की स्ट्रिप होती है. और ये पूरे भारत में पाया जाता है, और ये रॉकी एरियाज पे रहता है, स्क्रबी लैंड नियर विलेजेस, इन अर्बन एरिया एज वेल एज फॉरेस्ट. और ये फूड ज़्यादातर रैट्स को खाता है, लिजर्ड्स को भी खाता है, स्मॉल बर्ड्स को खाता है, एंड देयर एग्स. द फीमेल लेस एग्स फ्रॉम मार्च टू मे. जो फीमेल होती है 14 से 7 से 14 से 14 अंडे देती है, और उसको हैच करने में 65 डेज लगते हैं. जो यंग वंस होते हैं, जो जन्मे हुए बच्चे होते हैं, बेबी होते हैं, वो 20 to 25 cm होते हैं. इंडियन रैट स्नेक. मराठी में इसको धामन बोलते हैं. इसकी हाइट, मैक्सिमम हाइट 11 फीट होती है, 11 फीट 6 इंच. ये इसकी बॉडी एलोइश कलर की होती है, मॉस ग्रीन कलर की होती है, क्रीम और ब्लैक कलर की होती है.
इसकी टेल भी इतनी बड़ी होती कि ये आसानी से एक पेड़ से दूसरे पेड़ पे चढ़ सकता है, और इसकी आईज भी इतनी बड़ी होती है। ये पूरे भारत में पाया जाता है सिवाय कश्मीर के, और ये ज़्यादातर घरों के पास, पेड़ों पे, और ये ज़्यादातर चींटियों के घरों में रहता है और चूहों के घरों में रहता है। इट्स एंड टोटली नॉन वेनमस स्नेक, और लोगों के मन में इतना अंधविश्वास है कि ये सांप पूछ मारता है, लेकिन ये सांप कभी पूछ नहीं मारता है। इसके पूछ में कोई कांटा वगैरह होता नहीं है। ये सब अंधविश्वास है कि लोग सोचते हैं कि ये अगर पूछ मार ले तो पैर सड़ने लगता है। ऐसा कुछ नहीं होता है। ऐसा कौन सा स्नेक नहीं है जिससे पूछ मारने से क्या कुछ होता है या मतलब पैर सड़ने लगता है। मैंने तो हाथ में पकड़ लिया है पूरा, उसने मुझे कॉइल की भी कर लिया है पूरे हाथ को। और ये मेनली रैट्स खाता है, टॉड्स खाता है, समटाइम इट ईट्स ईट्स ओनली रैट स्नेक ऑल्सो। जो फीमेल होती है वो 8 से 20 अंडे देती है आफ्टर मार्च मंथ, और एक हैच होने में 2 से 3 महीने लगते हैं। और ये स्विम करने में भी अच्छी होती है, मतलब तालाब में वगैरह ये बहुत ज़्यादातर दिखती भी है, और पेड़ों पे भी ये बहुत रहती है, और पेड़ चलने में तो एकदम एक्सपर्ट होती है, और कभी कभी मिस्टेक फॉर कोबरा, क्योंकि ये खुद की नेक को ऐसे इन्फ्लेट कर लेती है और हिसिंग नॉइज निकालती है। कोबरा जैसे फन निकाल के हिसिंग नॉइज करता है, वैसे ये खुद को हिसिंग नॉइज करती है। बैंडेड रेशम इन मराठी इज नोन एज धूड़ नागी, और इसकी जो लेंथ है 4 फीट 5 इंच तक मिलती है। इसकी बॉडी लंबी होती है, स्मूथ स्केल होते हैं इसकी बॉडी के ऊपर। जैसे ये अभी बेबी, जैसे आप पिक्चर में देख रहे हैं ये बेबी है, जब ये अडल्ट हो जाता है तो इसके ऊपर के जो व्हाइटिश लाइन होते हैं वो पूरे रिमूव हो जाते हैं, और लोग ऐसे समझते हैं कि ये कोबरा सांप है, लेकिन ये कोबरा नहीं है। हर सांप की अलग अलग खासियत होती है। इसकी पॉइंटेड, इसका जो मुंह होता है वो पॉइंटेड होता है, और टेल थोड़ी टैपरिंग होती है, लॉन्ग और टैपरिंग होती है। ये सेंट्रल और साउथ इंडिया में मिलता है, कॉमनली ऑन ग्रास लैंड नियर ह्यूमन हैबिटेशन एंड इन रॉकी एरियाज, प्रेफर टू लिव इन रैट होल्स और इन रॉकी क्रिवाइसेस, और जे ज़्यादातर चूहे खाना पसंद करता है। और जो फीमेल रेसर होती है वो 5 से 12 अंडे देती है फ्रॉम फेब्रुवरी टू अप्रैल, और इसका नाम जैसे है बैंडेड रेसर, क्योंकि ये बहुत फास्टली मूव करता है, सो इट्स कॉल्ड एंड रेसर। वो और ये एकदम शाय स्नेक है, बहुत शर्मिला सांप होता है ये, और जब ये अगर इसको खतरा महसूस होता है तो ये कोबरा जैसे करता है, खुद की बॉडी को स्टैंड कर लेता है थोड़ी, और कोबरा जैसे फना हुड निकाल के मूव करता है। बैंडेड कुकरी, कुकरी सर्प इन मराठी, इट्स मैक्सिमम लेंथ इज 2 फीट 4 इंच। आइडेंटिफिकेशन, इसकी बॉडी पूरी ग्रे होती है और इसके ऊपर रेडिश ब्राउन कलर के 20 ब्लैक्स स्ट्रिप्स होते हैं, और इसका हेड भी वी मार्क शेप का होता है। आईज हैव राउंड पिपिल, टेल इज शॉर्टर इन साइज, ऑल ओवर इट्स फाउंड इन ऑल ओवर इंडिया एक्सेप्ट कश्मीर एंड नॉर्थ ईस्ट इंडिया। और इसका जो हैबिटेशन है, ये जो मतलब चींटियों के घरों में रहता है कि या फिर रॉक क्रिवाइसेस या फिर ट्रीज के होल्स में रहता है, और समटाइम इन अनऑक्युपाइड हाउसेस ऑल्सो। और ये दूसरे रेप्टाइल्स के एक खाना पसंद करता है, लिजर्ड खाता है, और यंग वन सर्वाइव्स ऑन इंसेक्ट। जो फीमेल होती है 3 से 9 अंडे देती है इन महाराष्ट्र, यंग वंस हैव बीन फाउंड ड्यूरिंग मार्च एंड जून। और ये इतना शांत स्वभाव का सांप है कि आप इसको हाथ में भी पकड़ लो तो ये बाइट नहीं करेगा। बैंडेड वॉल्फ स्नेक, पट्टेरी कौड़िया, जिसकी हाइट 1 फीट 7 इंच होती है, और जो इसकी बॉडी होती है ब्लैक और डार्क ब्राउन कलर की होती है, स्लेंडर बॉडी होती है, और एलो पेल होता है इसके बॉडी पे ऊपर, और डॉट स्केल्स जो होते हैं इसके स्मूथ होते हैं, पूरे रफ भी नहीं होते। और जब इसको कोई हाथ लगाने करता है कोशिश,
तो ये खुद को कॉइल कर लेता है और मतलब राउंड कॉइल कर लेता है खुद को और खुद का हेड पूरी बॉडी के अंदर छुपा लेता है। ये पूरे भारत में मिलता है सिवाय कश्मीर और बंगाल एंड नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के। और जो इसका मेन फूड है लिजार्ड है एंड स्मॉल गार्डन लिजार्ड। जो इसका ब्रीडिंग सीजन है वो जो फीमेल होती है 2 से 4 अंडे देती है इन द मंथ ऑफ अगस्त। और ये सांप बहुत शांत और शर्मिला स्वभाव शांत स्वभाव का है और ये काटने की कोशिश नहीं करता है। और कभी कभी लोग इसको बोलते हैं कि ये कॉमन क्रेट है, मनियार बोलते हैं इसको, लेकिन ये कॉमन क्रेट नहीं है। लोग इसको मार देते हैं क्योंकि ये कॉमन क्रेट है, सोचते हैं कि ये जहरीला सांप है, लेकिन ये पूरा बिनविषैला सांप होता है। ब्लैक हेडेड स्नेक, एज यू कैन सी द स्नेक हेड इज ऑल ब्लैक बिकॉज दैट्स वाई इट इज नोन एज ब्लैक हेडेड। इन मराठी इज नोन एज कार्टोंडिया। जो इसकी मैक्सिमम लेंथ है वो 1 फीट 6 इंच होती है। इसकी बॉडी होती है स्लेंडर विद ब्लैक हेड, बॉडी कलर लाइट रेडिश ब्राउन विद अ सिंगल लाइन ऑफ स्मॉल ब्लैक डॉट्स। और ये पेनिनसुला इंडिया में पाया जाता है। जो इसका हैबिटेशन है टेरेस्ट्रियल होता है और स्टोन्स के अंदर भी पाया जाता है। और ये ज़्यादातर गीकॉक्स और सिंग्स को खाता है। जो फीमेल होती है वो 2 to 5 eggs देती है। ये रात को भी मिलता है और दिन को भी मिलता है। सेकंड किलबैक वाटर स्नेक विच इज एंड मोस्ट कॉमन स्नेक इन इंडिया फाउंड ऑल ओवर द इंडिया एक्सेप्ट अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स। ये ज़्यादातर सांप सबके घरों में भी निकलता है और आजू बाजू भी मिलता है क्योंकि ये पानी में रहता है। जहाँ पानी होगा ये वहाँ ये सांप होगा। इसका नाम मराठी में दिवड़ या धोंडिया बोलते हैं इसको। और इसकी जो मैक्सिमम लेंथ है 5 फीट 9 इंच होती है। इसकी बॉडी ग्रीनिश होती है विथ एलोइश डार्क स्केल। और इसकी जो बॉडी होती है वो रफ स्केल्स होती है। इसके बॉडी के जो स्केल्स होते हैं वो रफ होते हैं। और इसका जो बॉडी का पैटर्न होता है डिज़ाइन वो चेक स्ट्राइप होता है, इसलिए इसको चेकर्ड किलबैक स्नेक बोलते हैं। इसकी जो आईज होती है वो भी बड़ी बड़ी होती है। और जो फीमेल होती है वो 30 से 90 eggs देती है इन द मंथ ऑफ दिसंबर टू जनवरी। और ये स्नेक बहुत अग्रेसिव होता है। और ये जब मतलब अटैक के मूड में होता है ये खुद की नेक को गर्दन को खड़ी कर लेता है कोबरा जैसे। और जब ये बाइट करता है तो इतना पेनफुल बाइट देता है कि बहुत ही पेनफुल बाइट होता है। और सब लोग सोचते हैं कि ये जहरीला सांप है, लेकिन ये भी नॉन वेनमस स्नेक है। और अगर इसको कोई पकड़ने की कोशिश करता है तो ये अपनी पूंछ तोड़ देता है। तो लोगों को लगता है कि ये मर जाएगा। नहीं, सांप कभी मरते नहीं है। अगर उसकी पूंछ टूट भी जाती है तो सांप मरते नहीं है। और ये पूरा नॉन वेनमस स्नेक है। सो लेट अस सी नाउ सेमी वेनमस स्नेक्स। ऑर्नेट फ्लाइंग स्नेक, इसको मराठी में उड़ता सोनसर्प बोलते हैं। इसकी जो मैक्सिमम लेंथ होती है वो 5 फीट 9 इंच होती है। इसकी बॉडी होती है लाइट ग्रीन कलर की दिखती है और एलोइश ग्रीन बॉडी हैज अल्टरनेटिंग ब्लैक बैंड्स एंड रेड स्पॉट अलोंग इट्स लेंथ। स्मूथ स्केल्स विद अ पेल ग्रीन इनसाइड। और जो ये नीचे से दिखता है वो भी ग्रीन कलर का ही होता है। और ये खुद का बॉडी जो नेक है उसको फ्लैटन करते मूव करता है। और ये भी एकदम साइज स्नेक है। और ये महाराष्ट्र में मिलता है और आसाम में मिलता है, बिहार में भी मिलता है, वेस्ट बंगाल में भी मिलता है। और ये कुछ नहीं, ये सांप ज़्यादातर पेड़ों पे पाए जाते हैं। और ये सांप ज़्यादातर कुछ करते भी नहीं है। और अगर आप इसके पास जाओ तो ये खुद को वहाँ से मतलब ये खुद को अनसेफ करता है, तो ये वहाँ से निकलने की कोशिश करता है। तो ये आसानी से काटने की कोशिश नहीं करेगा। और इसका जो फूड होता है वो फ्रॉग से, गीकॉक से, लिजार्ड से, बैट्स से एंड स्मॉल बर्ड्स। और इसका जो मेटिंग सीजन होता है वो दिसंबर टू जनवरी होता है। और जो फीमेल होती है 6 से 12 अंडे देती है इन द मंथ ऑफ जून और जुलाई। और ये दिन में भी एक्टिव होता है और रात में भी एक्टिव होता है। और जब इसको लगता है कि इसके पास कोई है तो इसको कभी कभी ऐसा लगता है कि अपने पास कोई डेंजर है
जैसे इंसान तो वैसे इंसान आए तो लोगों को कैसे डर लगता है, जैसे अपने को सांपों से डर लगता है, सांपों को इंसानों से डर लगता है। और जब इसके पास अगर कोई आ जाता है तो वो खुद की बॉडी को फ्लैटन करते हुए वहां से निकलने की कोशिश करता है और वहां से चला जाता है। कॉमन इंडियन कैट स्नेक, इट्स एन ऑल्सो सेमी वेनमस स्नेक, इन मराठी इट इज नोन एज मांजर सर्प। इट्स मैक्सिमम लेंथ इज 4 feet 1 inch. It has slender body, large triangular head. Cat-like eyes have a vertical pupil, brownish light to dark brown zigzag marking. Underside yellowish or whitish with small pods. Brown arrow shaped mark on head, a brown streak behind each eye. It's found all over India except Kashmir. Its main habitation is forest, paddy fields, village and towns, arid and rocky areas. Also found on trees, and its main food is geckos, lizards and small birds. जो फीमेल होती है वो 3 से 10 अंडे देती है। जो पेड़ों के होल्स होते हैं, दर होते हैं मीन्स, उसमें ये 3 से 10 अंडे देती है। और जो यंग वंस होते हैं वो 25 सेंटीमीटर लॉन्ग होते हैं। और इट लिफ्ट्स इट्स हेड एंड मूव्स इट्स टेल विगरसली बिफोर स्ट्राइकिंग। ये स्टाउट स्नेक, इसको मराठी में जाड़ रही सब बोलते हैं, लेकिन इसका जो नेम है वो थोड़ा मिसलीडिंग है, क्योंकि ये सांप जो है वो कभी रेती में नहीं पाया जाता है, इसलिए इसका नाम थोड़ा मिसलीडिंग है। इसकी जो बॉडी होती है वो थोड़ी स्टाउट होती है, और जो इसके ऊपर के जो स्केल्स होते हैं पूरे स्मूथ स्केल्स होते हैं, और इसके जो आइज होती है उसके भी राउंड पिपल्स होती है। और ये महाराष्ट्र और गुजरात में मिलता है, और जो ये खाना ये लिजार्ड खाना पसंद करता है मोस्टली। और ये ड्यूरैनल है, और ये शाय होता है स्नेक, और बाइट करने की कोशिश नहीं करता है जनरली। फैंग्स आर लोकेटेड एट द बैक साइड ऑफ अपर जॉ सिंस द वेनम इज मिडल। और ये जब काटता है तो इसका वेनम होता है वो मिडल होता है, तो जहाँ पे काटता है तो स्वेलिंग होती है, तो ये लोग इससे मरते नहीं है। और जैसे मैंने बताया था कि इसका नेम मिसलीडिंग है, क्योंकि ये साइड में कभी पाया नहीं जाता है। कॉमन वाइन स्नेक, जिसको बहुत सारे लोग इसको हर्नेटोल बोलते हैं मराठी में, और इसको वेला सांप भी बोलते हैं बहुत सारे जन मराठी में। इसकी जो हाइट होती है वो 6 feet होती है 7 inch। इसकी पूरी बॉडी ग्रीनिश होती है नीचे से, और इसके नीचे से भी बॉडी इसकी पूरी ग्रीन होती है। और इसका जो हेड होता है वो पॉइंटेड होता है, और जब ये अटैक के मूड में होता है, अगर इसको कोई हाथ लगाता है तो ये खुद के मुंह को ओपन कर लेता है और अटैक करने की कोशिश करता है। और ये पूरे भारत में पाया जाता है, और ये ज़्यादातर पेड़ों पे रहता है। कभी कभार घरों के आसपास भटक जाता है, लेकिन ये ज़्यादातर फॉरेस्ट में ही रहता है, और एकदम शांत स्वभाव का सांप है। और जब ये मीन्स अटैक के मूड में होता है तो ये मुंह खोल के ये अटैक करने की कोशिश करेगा। और इसका जो मेन खाना है वो स्मॉल बर्ड्स के एग्स होते हैं और लिजार्ड्स होते हैं। जो फीमेल होती है वो 2 से 3 से 23 बच्चों को जन्म देती है। दसने की ड्यूरैनल मतलब ये दिन में भी मिलता है, और जब ये डिस्टर्ब हो जाता है तो ये खुद की बॉडी को एनलार्ज कर लेता है, और ओपन खुद के माउथ को ओपन कर लेता है, मुंह को ओपन कर लेता है, और इतने जोर से स्ट्राइक करता है कि ये मतलब काटने की बहुत जोर से, वो काटता भी है तो जोर से काटता है। A light brown color variant of this species resemble that common brown snake. Indian egg eater. इसको भारतीय अंडी खाऊ सांप बोलते हैं मराठी में। इसकी जो एवरेज लेंथ होती है वो 2 feet 7 inch होती है। इसकी बॉडी ब्लैकिश ब्राउन और येलो पेल स्पॉट्स की होती है, और जो नीचे का साइड होता है
अंडरसाइड जिसको बोलते हैं वो पूरा ब्लैक स्पॉट का होता है और इसकी आइज भी बड़ी होती है एंड प्यूपिल्स भी बड़ी होती है और इसकी बॉडी भी फ्लैट होती है और पॉइंटेड होती है. इट्स फाउंड इन अमरावती, वर्धा एंड यवतमाल इन महाराष्ट्र. ये ज़्यादातर ज़मीन पर भी रहता है बट पेड़ों पे भी पाया जाता है. समटाइम्स लोग इसको किल्डबैक स्नेक समझते जिसको मरठी में वासे सांप बोलते जो घरों के आसपास दिखता है. लेकिन किल्डबैक और सेमीवेनम स्नेक इंडियन एग ईटर भारतीय अंडे खाओ सांप ये अलग होता है. और जो भारतीय अंडे खाओ सांप है जिसका नाम जैसा है तो ये अंडे खाना ही पसंद करता है. जो स्मॉल एग्स खाता है और लिजर्ड्स के जो एग्स होते हैं वो जनरली वो ही खाता है. और ये जब डिस्टर्ब हो जाता है तो ये आपका माउथ ओपन करके ही अटैक करता है. और जैसे कि मैंने बताया था कि इसकी बॉडी जो है वो स्ट्रिप किल बैग जैसी दिखती है और ट्रिंकेट स्नेक की जैसे. लेकिन जो इसके यूनिक फीचर है जो इसके नेक पे है जो इसको अंडे को ब्रेक करने में हेल्प करता है और उसको पचाने में हेल्प करती है उसका जो नेक है वही. सो लेट अस सी द मोस्ट वेनमस स्नेक्स ऑफ इंडिया विच आर कॉमनली फाउंड ऑल ओवर इंडिया. बैंडेड क्रेट. It's an totally neurotoxic venom snake. As you can see in the picture, I am handling an banded crate, which is in Marathi known as Pateri Manar. It's found up to 7 feet in height. It has V-shaped on its body and white and yellow and black bands on its body. And its tail is rounded with blunt. और ये सांप ज़्यादातर सांपों को ही खाना दूसरे सांपों को ही खाना पसंद करता है. इसका मेन खाद्य मीन्स जो मेन फूड है वो दूसरे सांपों को ही खाना है. और अगर ये किसी इंसान को काट ले तो बचना नामुमकिन है क्योंकि इसका जो वेनम है वो न्यूरोटॉक्सिक है और इसका एंटी वेनम अभी तक बना नहीं है. और ये बहुत चाहे मतलब शर्मिला सांप है तो ये काटने की कोशिश नहीं करता जनरली क्योंकि इसके जो टीत होते हैं वो अंदर होते हैं तो इसको काटने में तकलीफ जाती है. तो लोग तो इसको आप कैसे भी हैंडल कर लेकिन टच ना करें क्योंकि इसके लिए बहुत प्रैक्टिस लगती है ये सांप हैंडल करने के लिए क्योंकि अगर ये काट ले तो इसका एंटी वेनम है नहीं. और ये एक बाइट में 1 मिलीग्राम वेनम इंजेक्ट करता है बॉडी में तो जिससे कि आप बच ही नहीं सकती है क्योंकि इसके ऊपर एंटी वेनम है नहीं. और कभी भी कोई भी विषैला सांप यानी वेनमस स्नेक काट लेता है आपको तो आपको गवर्नमेंट हॉस्पिटल जाना ज़रूरी है क्योंकि रैदर दैन गवर्नमेंट हॉस्पिटल देयर आर नो एंटी वेनम्स इन अदर हॉस्पिटल. जो एंटी वेनम है वो सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ही मिलता है. और जो ये सांप है ये महाराष्ट्र में सिर्फ गढ़चिरोली और चंद्रपुर डिस्ट्रिक्ट में ही मिलता है. और ये ज़्यादातर पानी के पास रहता है जैसे कि तालाब के पास रहता है जहाँ पे ज़्यादातर पानी होता है वहाँ पे ये रहता है. और वेस्ट बंगाल में मिलता है, ओडिशा में मिलता है, आसाम में मिलता है, बिहार में मिलता है और अरुणाचल प्रदेश में मिलता है. और जो जैसे मैंने बताया था इसका स्नेक ये दूसरे सांपों को ही खाता है. और जो फीमेल होती है वो 4 से 14 एग देती है इन द मंथ ऑफ अप्रैल. और जो न्यू बॉर्न बेबी होते हैं वो 25 to 40 सेंटीमीटर लॉन्ग होते हैं. और ये स्नेक नॉक्टर्नल होता है और ज़्यादातर मॉर्निंग में निकलता है और रात में ज़्यादातर निकलता है. और ये मैंने बोला था ये जैसे ये सांप बहुत शर्मिला होता है ये बहुत शाय होता है. अगर आप इसको हाथ से भी पकड़ लेते हो तो ये कुछ करता नहीं है लेकिन आप पकड़िए ना क्योंकि इसके लिए अच्छे से प्रैक्टिस लगती है. और ये सांप जल्दी मिलता नहीं है, बहुत रेयर सांप है ये. कॉमन क्रेट which is an most venomous snakes in India. ज़्यादातर ये सांप रात को ही निकलता है और ये
भारत में इसको मनेर के नाम से जानते हैं और ये साइलेंट किलर इसका नाम है, ये साइलेंट किलर जाना जाता है, साइलेंट किलर के नाम से जाना जाता है क्योंकि अगर ये काट ले तो चींटी काटने जैसा ये लगता है। तो आपको थोड़ी देर में आपको ऐसा लगेगा कि वहाँ पे चींटी काट ली तो आप उसको खुजाते रहोगे, मतलब इचिंग होंगी, फिर उस इचिंग होंगी। और इसकी जो बॉडी होती है ब्लूइश ब्लैक कलर की होती है और डार्क ब्राउन कलर की भी होती है। इसके ऊपर जो बैंड्स होती है वो व्हाइट कलर के बैंड्स होते हैं और जो इसकी बॉडी होती है पूरी स्मूथ होती है। और जब इसको कोई टच करने की कोशिश करता है तो ये पूरी अपनी बॉडी को कॉइल कर लेता है और खुद का हेड छुपा लेता है अटैक करने के मूड में। और ये पूरे भारत में पाया जाता है। और ज्यादातर ये विलेजेस में मिलते हैं क्योंकि ये, और जो बारिश का सीजन होता है तो विलेज वाले लोग नीचे सोते हैं, तो नीचे सोने के कारण ये सांप जब रात को निकलता है, अगर इसको कुछ लगता है, अगर किसी का हाथ वाग या कोई नीचे जमीन पे सोते लोग, तो उसको वाइब्रेशन के थ्रू पता चलता है। और ये जो सांप है जो वेनम छोड़ता है बॉडी में वो 0.9 mg छोड़ता है, मिलीग्राम। इसके ऊपर भी एंटी वेनम नहीं है, अगर ये सांप काट ले तो बचना नामुमकिन है। और इसका जो फूड है ये भी सांपों को ही खाना पसंद करता है, ये सांप जो है ये भी सांपों को खाना पसंद करता है। और कभार कभार चूहों को भी खा लेता है, फ्रॉक्स को भी खा लेता है और लिजर्ड को। जो फीमेल होती है वो 8 से 12 अंडे देती है ड्यूरिंग मार्च टू मे। तो इसको हैच होने में 60 डेज लगते हैं और जो न्यू बेबी रहते हैं, न्यू बॉर्न बेबी, वो 25 to 28 cm रहते हैं। ये नॉक्टर्नल है, मतलब ये रात को ही निकलता है और बहुत शाय स्नेक है। अगर इसको कोई टच भी कर ले तो ये खुद को कॉइल करके अपना हेड छुपा लेता है। स्लेंडर कोरल स्नेक, ये जो सांप है ये न्यूरोटॉक्सिक है। इसको मराठी में पोवर्ड सांप बोलते हैं और रातसर्प भी बोलते हैं। इसकी जो मैक्सिमम लेंथ है वो 1 ft 2 in होती है। इसकी बॉडी ये ब्राउन कलर की होती है, हेड का कलर होता है ब्लैक, जिसके ऊपर दो स्पॉट वाइट येलो वाइट कलर के स्पॉट्स होते हैं। जैसे ये स्नेक दिख रहा है वैसे ब्लैक हेडेड अपन ने अभी नॉन वेनम स्नेक देखा था, लेकिन उसके टेल के ऊपर दो ब्लैक कलर के रिंग्स नहीं देखे थे हमने। तो ब्लैक हेडेड स्नेक था वो नॉन वेनमस था, और जब हम अभी पिक्चर में देख रहे हैं ये वेनम स्नेक है। और जब इसको गुस्सा आता है तो ये की पूंछ को स्टैंड कर लेता है, मतलब खड़ी कर लेता है और उसको कॉइल कर लेता है। और इसकी बॉडी पूरी स्मूथ होती है। और जो इसका जब ये अपनी पूंछ को खड़ी कर लेता है तो वहाँ पे रेड या ब्लू कलर का ये मार्क देता है। और जब क्योंकि ये अग्रेसिव स्नेक है, मतलब ये काट लेता है जल्दी। और ये महाराष्ट्र में मिलता है, गुजरात में मिलता है, वेस्ट बंगाल में और कर्नाटक है और तमिलनाडु में भी मिलता है। ये मोस्टली लैंड पे रहता है और कभी कभार स्टोन्स के अंदर और ड्राई लीव्स के अंदर। और ये वॉर्म स्नेक को खाना पसंद करता है। जो फीमेल होती है वो 7 से 7 अंडे देती है जो लीव्स के अंदर देती है, कभी कभार स्टोन की कैविटीज में भी देती है। और ये जो स्नेक है नॉक्टर्नल है, और जब ये मतलब गुस्से में होता है तो ये खुद की टेल को स्टैंड कर लेता है और उसमें ब्लू या रेड कलर की जो लाइनिंग्स दिखाती है, मीन्स जो रिंग थे यहाँ पे जो दो राउंड दिख रहे थे ब्लैक रिंग्स दिख रहे थे, उसके बीच में जो इसके पीछे का साइड होता है अंडरनीथ बोलते हैं जिसको, तो उसमें वो रेड या ब्लू कलर का कलर आ जाता है। तो वो अपने को ये करता है, वार्निंग देता है कि अगर मेरे पास आओगे तो मैं काट लूंगा। लेट अस नाउ सी द स्पेक्टिकल कोबरा। ये न्यूरोटॉक्सिक वेनम होता है इसके अंदर। और भारत में 3 प्रकार के कोबरा मिलते हैं। जो सबसे पहला है स्पेक्टिकल कोबरा जिसको बोलते हैं नाग, और सेकंड होता है मोनोस्लेट कोबरा जिसको मराठी में बोलते हैं चंद्रनाग, और जो थर्ड होता है वो होता है किंग कोबरा। तो अभी
होता है और इसको मराठी में नाग बोलते हैं, हिंदी में भी नाग बोलते हैं और गुजरात में भी नाग ही बोलते हैं। और इसकी जो मैक्सिमम लेंथ है वो 7 फीट तक होती है। इट इज फाउंड इन शेड्स ऑफ ब्राउन, येलो, ब्लैक एंड ग्रे। द हेड इज डिस्टिंक्ट विथ लार्ज नॉस्ट्रिल एंड ब्लैक आईज, हैविंग राउंड प्यूपिल्स। द स्पेक्टेकल मार्क इज विजिबल व्हेन इट स्प्रेड इट्स हुड। इट्स फाउंड ऑल ओवर द इंडिया एंड इट्स मेन फूड इज टॉर्ट्स, फ्रॉग, माइस, स्मॉल बर्ड्स एंड ओकेजनली सम स्नेक। और जो फीमेल होती है 10 से 15 अंडे देती है इन द मंथ ऑफ अप्रैल एंड मे। द एग्स हैच आफ्टर 60 डे ऑफ इनक्यूबेशन। द यंग वंस आर अराउंड 25 to 30 सेंटीमीटर लॉन्ग एंड आर वेनमस फ्रॉम बर्थ। जितने भी वेनमस स्नेक्स होते हैं वो जन्म से ही पूरे वेनम, मतलब उनके अंदर वेनम होता है। अगर वो कुछ खा भी ना ले तो भी उसके अंदर वेनम होता है। जब वो अंडे से बाहर निकलता है तभी से उसके अंदर वेनम होता है। और ये जो स्नेक है ये रात को भी निकलता है और दिन को भी निकलता है। और ये जब डिस्टर्ब हो जाता है तो ये खुद का हुड, जो उसका फना, जिसको नाक का फना बोलते हैं लोग, तो ये स्प्रेड कर लेता है खुद के हुड को और हिसिंग नॉइज निकालता है। और इसको जो विजन होता है वो बायनोकुलर होता है और इसका हेड भी पॉइंटेड होता है। रसल वाइपर द मोस्ट वेनमस स्नेक, जिसका वेनम हिमोटॉक्सिक होता है, जिसको मराठी में घोनस बोलते हैं। और इसकी जो हाइट होती है वो 5 फीट 11 इंच होती है। इसकी इसका जो हेड होता है फ्लैट और ट्रायंगुलर हेड होता है और इसकी बॉडी भी स्टाउट होती है और थीन होती है इसकी टेल। बॉडी विथ ब्राउन विथ 3 रोज ऑफ डार्क ब्राउन डायमंड और ओवल शेप्ड मार्क विथ अ वाइट बॉर्डर अलोंग द लेंथ। द अंडरसाइड स्केल आर वाइट, प्यूपिल्स आर वर्टिकल। इट्स फाउंड ऑल ओवर इंडिया एक्सेप्ट जम्मू एंड कश्मीर। अगर ये स्नेक आपको काट लेता है तो ये एक टाइम में 150 मिलीग्राम वेनम इंजेक्ट करता है बॉडी में। अगर आपको प्राइम टाइम पे प्रॉपर ट्रीटमेंट ना मिले, अगर आप हॉस्पिटल टाइम पे ना पहुंचे, तो आप अगर इसने आपको हाथ के काट लिया तो आपका हाथ सड़ने लग जाता है, जहाँ पे गैंग्रीन होती है। अगर इसने पैर पे काट लिया तो पैर पे गैंग्रीन होगी। अगर कोई भी सांप आपको वेनमस ना अगर काट लेता है या नॉन वेनमस, तो आप जल्दी से जल्दी हॉस्पिटल जाइए, क्योंकि नॉन वेनमस भी काट लिया था तो अभी भी इंजेक्शन लेना कंपलसरी होता है, क्योंकि वो स्नेक्स कुछ भी खाते हैं, फ्रॉक्स खाते हैं, टॉर्च खाते हैं, कुछ भी खाते हैं, तो जो उनके मुंह में जो बैक्टीरिया होता है उससे इन्फेक्शन होने के चांसेस होती है। और अगर नॉन वेनमस स्नेक्स काट भी लेता है तो टीटी का इंजेक्शन लेना ज़रूरी है। और जब वेनमस स्नेक काट लेता है, जैसे रसल वाइपर ने अगर काट लिया, तो आपको सबसे पहले गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ही जाना पड़ेगा, क्योंकि प्राइवेट हॉस्पिटल में इसका इलाज नहीं होता है, क्योंकि वहाँ पे एंटीवेनम अवेलेबल नहीं होता है। अगर ऐसा भी नहीं है कि अगर आपको इस सांप ने काट लिया तो एक ही एंटीवेनम सीरिंज से हो जाएगा। इसके लगभग 20 से 21 एंटीवेनम सीरिंज लगती है अगर आपको इस सांप ने काट लिया, क्योंकि ये बहुत हाईली वेनमस होता है। और अगर 2 घंटे के अंदर आपका इलाज नहीं हुआ तो आपकी मौत भी हो सकती है, क्योंकि इसका जो वेनम होता है वो हीमोटॉक्सिक वेनम होता है, जिससे आपके जो नाक या कान और पेशाब में से भी या टॉयलेट में से भी ब्लड निकलना चालू हो जाता है। तो ये सांप इतना जहरीला होता है कि आपको बहुत पेन भी करता है। अगर गैंग्रीन हुआ तो आपको कभी कभार आपको पैर भी काटना पड़ सकता है। और जो इसका मेन फूड है वो रैट्स को खाता है और स्मॉल मैमल्स को खाता है। और जो इसका ब्रीडिंग सीजन है वो मई टू जुलाई है। और जो फीमेल होती है वो 66 से 63 यंग वंस को जन्म देती है। और जो न्यू बॉर्न बेबी होते हैं वो 25 सेंटीमीटर के होते हैं। और ये ड्यूरैनल होते हैं और एज वेल एज नॉक्टर्नल भी होते हैं। और जब ये डिस्टर्ब हो जाते हैं, अगर इसको कोई
मतलब खतरा महसूस होता है इसके पास, अगर कोई इसके पास आसपास रहता है, अगर किसी का पैर इसके ऊपर पड़ता है तो ये जल्दी से काट लेता है ये सांप, क्योंकि ये इसको लगता है कि अगर कोई मतलब कोई काट मतलब उसको बहुत ये लगता है, डेंजर लगता है उसके पास, तो ये काट लेता है। और ये ऐसा सांप है कि आप इसके पास जाओगे तो ये बहुत बड़ा आवाज करेगा, खुकर की जैसी सीटी होती है वैसे ये सीटी मारना चालू कर देता है। अगर ये काट ले तो आपका पैर सड़ना चालू हो जाता है, मतलब जब ये वेनम इंजेक्ट करता है आपके बॉडी में, और इसका जो बाइट भी होता है तो ये पूरा मांस जो बॉडी का ये होता है मसल उसको पूरा खराब कर देता है। तो इसकी जो रिकवरी भी रेट है वो बहुत उसको टाइम लगता है, इसको जो इसका पेशेंट होता है उसको बहुत ज़्यादा टाइम लगता है उसको रिकवर होने में। सॉ स्केल्ड वाइपर, इसका जो वेनम होता है वो हिमोडॉक्सिस है, इसको मराठी में फूसरे बोलते और इसकी जो मैक्सिमम लेंथ है 2 फीट 7 इंच होती है। लाइट ब्राउन बॉडी विथ वाइट स्पॉट ऑन बैक, 2 वेवी वाइट लाइन्स रनिंग अलोंग द लेंथ, वाइट अंडर साइड विथ टाइनी ब्राउन स्पॉट, हेड स्केल्स आर स्मॉलर, अ पेल ब्राउन और वाइट स्पीयर मार्क इज प्रेजेंट ऑन द टॉप, लार्ज गोल्डन आइज विथ वर्टिकल ब्लैक प्यूपिल्स, स्केल्स हैव सॉस लाइक स्केल्स ऑन देम, द टेल इज शॉर्टर, इट्स फाउंड ऑल ओवर इंडिया एक्सेप्ट कश्मीर, वेस्ट बंगाल एंड नॉर्थ ईस्ट इंडिया। और ये जो वेनम, इसका जो वेनम होता है वो न्यूरोटॉक्सिक होता है, और ये जब बाइट करता है तो ये एक टाइम में 40 मिलीग्राम वेनम छोड़ता है इसके बॉडी। अगर ये काट लेता है तो आपको तुरंत हॉस्पिटल जाना जरूरी है, क्योंकि अगर आपका टाइम पे इलाज नहीं हुआ, आपको जनरली ये सांप जब काटता है तो आपको 2 घंटे का टाइम होता है, 1.5 से 2 घंटे का। अगर उसके टाइम में आप अगर पहुंच भी गए और आपको पता रहा कि ये ही सांप ने काटा है तो आपको प्रॉपर ट्रीटमेंट मिलती है, नहीं तो नहीं, क्योंकि ये सांप बहुत मतलब कम निकलता है और दिखता भी कम है, महाराष्ट्र में मिलता है लेकिन कम मिलता है। और ये जो इसका जो मेन फूड है वो स्कॉर्पियंस होता है, सेंटीपेड्स होता है, गीकॉक्स होते हैं, सिंग्स होते हैं, फ्रॉग्स होते हैं एंड स्मॉल माइस। और जो फीमेल होती है वो 7 से 8 यंग वंस को जन्म देती है इन द मंथ ऑफ जुलाई टू अगस्त। और जो न्यू बॉर्न बेबीज होते हैं वो 8 से 12 सेंटीमीटर लॉन्ग होते हैं, ये ड्यूरनल है एज वेल एज नॉक्टर्नल। और ये जब डिस्टर्ब हो जाता है तो वह खुद को कॉल करके रफ करने को चालू करता है इसके स्केल्स को, बॉडी को। जो साउंड आता है वो वुडिंग का, जैसे अपन कुछ लकड़ी वगैरह काटते हैं तो जैसे आवाज आता है, जो लकड़ी काटते हैं अपन जैसे उसका आवाज आता है सॉर्ड से, उस वैसे इसका साउंड आता है, इसलिए इसका नाम भी सॉ स्केल्ड वाइपर रखा गया। सो वी आर गोइंग टू सी नाउ हाउ टू रिलीज रेस्क्यू एंड रिलीज स्नेक। फर्स्ट ऑफ ऑल दे मेन इम्पॉर्टेंट इज टू हैव स्नेक इक्विपमेंट, स्नेक रेस्क्यू इक्विपमेंट विच इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग फॉर अ रेस्क्यूअर, टू हैव स्नेक हुक स्टिक और स्नेक रेस्क्यू टॉन्ग विच एवरी रेस्क्यूअर हैज। सो एंड देयर आर some main points such as snake rescuer should wear shoes, और वो जब rescue करने जाता है तो उसके पास tong या snake hook stick रहना जरूरी है, क्योंकि अगर snake hook stick से वो rescue करता है तो सबसे पहले जो उसकी नेक गर्दन होती है snake की, वो उसको lift करेगा उसकी गर्दन को और पीछे से पूछ से पकड़ेगा। और इसके लिए ज़्यादातर मतलब जो rescuer होते हैं स्नेक हुक का ही यूज करते हैं, क्योंकि टोंग से स्नेक को प्रॉब्लम होती है, उसको मतलब कभी कभी पेन होता है इसलिए, और कभी कभी स्नेक डैमेज होता है स्नेक रेस्क्यू टोंग से। तो जनरली रेस्क्यूअर क्या करते हैं, स्नेक हुक का ही इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि जो स्नेक हुक स्टिक होती है बहुत ईजीली होती है हैंडल करने के लिए, और जो टोंग होती है वो ईजी नहीं होती, थोड़ी डिफिकल्ट होती है, बिकॉज जो गैप्स होते हैं वो उसमें नहीं जा सकती है जो टोंग्स होते।
टोंग्स यानी ओपन एरिया में कैप्चर रेस्क्यू करने के लिए ठीक है, लेकिन अगर कभी वॉल के अंदर घुस गया तो उसको निकालने के लिए ये स्नेक रेस्क्यू हुक का ही इस्तेमाल किया जाता है। और जो रेस्क्यूअर होते हैं उनको शूज़ पहनना कंपलसरी होता है। और जब अगर आपको पकड़ना मतलब सीखना ही हो तो इसके लिए आपको प्रॉपर ट्रेनिंग की रिक्वायरमेंट होती है। जैसे कि मैंने ऐसे ऑनलाइन पढ़ा लिया तो ऐसा नहीं होता है कि ऐसा हो जाएगा और आप पकड़ लेंगे, नो ऐसा कुछ नहीं होता है। आपको पहले इसके लिए प्रॉपर ट्रेनिंग लेनी पड़ती है। मैंने खुद 6 साल प्रैक्टिस की है तभी जाके मैं अभी आसानी से सांप पकड़ सकता हूँ। और जो सांप है, सांपों को जनरली लोग जो स्नेक रेस्क्यूअर होते हैं वो पानी की जगहों में उसको छोड़ते हैं, पानी के पास जैसे तालाब या नदी वगैरह जहाँ होता है, और फॉरेस्ट एरिया में जहाँ पानी होता है वहाँ सांपों को छोड़ा जाता है। क्योंकि वो भी एक ये होता है क्योंकि जैसे सांपों को खाना मिलता है उसके पास, जब अगर पानी के पास छोड़ते हैं सांपों को तो उनको खाने को कुछ मिलता है, फ्रॉग्स या कुछ इंसेक्ट वगैरह। तो इसलिए जो एरिया होता है वो रिलीज करने का, वो ज़्यादातर फॉरेस्ट के पास जो होता है वो पानी के पास रिलीज करते हैं। So let us now see signs and symptoms of venomous snake bite. Cobra bite. The area around the bite starts swelling up within half an hour. The limb becomes weak, the eyelids droop and cannot be kept open. Saliva starts delivering from the mouth. This is accompanied by sweating and vomiting. If untreated, the victims die of respiratory muscle paralysis. Bite of crab, banded crab. This snake has smaller fangs. However, the venom is much more potent than the cobra. Most of the signs of poisoning are similar to those of cobra bite, but there is no burning sensation or swelling at the site. There is often severe pain in the abdomen and in the joint. Bite of slender coral snake. There is swelling and burning sensation at the site. There is very little data on the signs of envenomation of these snakes, and incidents of its bite are quite rare. Russell viper bite. There is severe pain and swelling at the site of bite. Sometimes the affected limb may develop blister. The pulse becomes irregular. Often there is bleeding through nose, urine, or from the mouth. Soft-scaled viper bite. There is burning sensation at the site and this spread all over the affected limb. There is a feeling of weakness as the victim start bleeding through the bite, wound, gums and urine. Bamboo pit viper. Within minutes of bite, there is burning sensation and pain, then swelling. This sensation spread along the limb involved. The limb becomes red. There often internal bleeding. Sea snake bite. There is pain in the muscle. The affected limb becomes paralyzed. Within 3 to 6 hours, the urine becomes dark and reddish brown. The above symptoms vary according to the bite of a species of snake. The location of the bite, the amount of venom present in the snake gland, etc. In the case of 15, snake bite develops none of the signs and symptoms mentioned above. It can be assumed that the snake was a non-venomous one. However, sometimes there is no venom in venom glands at the time of bite. Such bite is called dry bite, and there is no danger to the victim's life. As you can see in the pictures,
जो कोबरा के फैंग्स है वो आगे होते और उसके ऊपर उसके आईज के नीचे उसकी वेनम ग्लैंड्स होती है, जिसे अगर वो काट लेता है तो वेनम इंजेक्ट करता है हर बाइट में। वो हर बाइट में वो 60 mg तक, मिलीग्राम तक वेनम इंजेक्ट करता है बॉडी में इंसान के। और आपको जस्ट 2 to 3 hours यू हैव टाइम फॉर इफ अ स्नेक्स बाइट यू। और जो कॉमन क्रेट, जैसे इसके दांत माइन्यूट होते हैं, स्मॉल होते हैं, बहुत ज़्यादा स्मॉल होते हैं, कॉमन क्रेट और बैंडेड क्रेट, अगर ये काट लेता है तो इसका बाइट जल्दी समझता नहीं है। और कोई अगर कोई भी सांप आपको काट ले तो ये सीधा जैसे आपको दिखाता है कि ये दो डॉट्स मारता है, वैसा कुछ नहीं होता है। कभी कभार स्क्रैच कर लेता है तो इसके आपको, मतलब ये जब स्क्रैच करता है उस निशान से आपको पहचानना पड़ता है कि ये सांप कौन सा काटा होगा, वेनमस है, नॉन वेनमस है, सेमी वेनमस है। जैसे कि आप कॉमन क्रेट के देख रहे, जो डॉट है वो पूरे एकदम बारीक डॉट्स है, जो उसके बाइट्स के डॉट है वो पूरे बारीक है, मतलब वो एकदम छोटे छोटे डॉट्स है। अगर ये स्क्रैच कर लेता है तो ऐसे डॉट्स आएंगे आपके बॉडी पे। अगर वो सिंपली काटता है तो दो डॉट्स आएंगे। अगर वो एकदम गुस्से से आपको काट के ऐसे नोचिला टाइप काट लेता है तो पूरे डॉट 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 आएंगे, स्मॉल स्मॉल डॉट। और जो कोबरा के होंगे वो थोड़े बड़े होंगे। और जो रसल वाइपर और सॉल्ट स्केल वाइपर के जो बाइट होगा वो एकदम काट लेता है तो पूरे हाथ को ही पकड़ लेता है, हाथ को या पैर को डायरेक्टली पकड़ लेता है और खुद पूरे दांत अंदर गाड़ देता है आपके बॉडी में। अगर उसका समटाइम वो कैसे करता है कि उसके जो फैंग्स होते हैं सॉस्केल वाइपर पर कभी कभी लगते नहीं है, जनरली पूरे वो इंजेक्ट करता है बॉडी में फैंग्स, लेकिन कभी कभी वो स्क्रैच जब करता है तो थोड़े स्टार्टिंग में थोड़े बड़े डॉट्स होते हैं, फिर उसके बाद थोड़े छोटे छोटे छोटे। और जो वेनिमस स्नेक्स होते हैं उसके जो डॉट्स होते हैं वो मिडल होते हैं। वॉट टू डू इन केस ऑफ स्नेक बाइट, तो I would like to explain through images which have been shown. सबसे पहले तो आपको जो जहाँ पे बाइट किया है तो उसको पूरा वॉश कर लेना है, उस जगह को पूरा वॉश कर लेना है। तो ओल्ड डेज में कैसा होता था कि सब लोग हाथ पे कट्स मारते थे, तो कट्स मारने से कुछ होता नहीं है, लेकिन जो विक्टिम होता है उसको बहुत पेन होता है और जो ब्लड भी होता है आधा से ज़्यादा ब्लड तो ऐसे ही फ्लो हो जाता है, बॉडी के बाहर ही फ्लो हो जाता है, तो विक्टिम के बचने के चांसेस बहुत कम होते हैं, क्योंकि वो उसका जो ब्लड होता है ना वो बहुत लॉस में चला जाता है। तो कभी भी ऐसा ना कीजिए कि अगर आपको सांप काट लिया तो पुराने लोग के, मतलब पुराने जो लोग थे ओल्ड एज में, तो लोग कैसे करते थे कि वहाँ पे ब्लेड से कट मारते थे। तो ऐसा नहीं करना चाहिए कि वहाँ पे ब्लेड सीधा, आपको एक ही उपाय है, अगर आपके आपके घर के पास से हॉस्पिटल दूर है तो आपको कैसे जाना चाहिए, क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले अगर आपको हाथ को काट लेता है सांप, तो आपको सबसे पहले उसके ऊपर एक क्रीप बैंडेज बांधनी है, सो दैट मतलब इतनी भी टाइट नहीं बांधनी है कि वो पूरा ब्लड फ्लो रुक जाए। उसके बाद और एक आपको एक लकड़ी रखनी है हाथ के ऊपर, बहुत बड़ी लकड़ी लेनी है, हाथ से थोड़ी बड़ी, मतलब हैंड अपना पूरा स्ट्रेट रहना चाहिए। उसके बाद उसके ऊपर और एक क्रीप बैंडेज बांधनी चाहिए और फिर उसको अच्छे से हाथ ऐसे, मतलब जैसे दिख रहा है पिक्चर में वैसे आप रख के हॉस्पिटल जाने के लिए टाइम रहेगा। अगर आपको आपके घर से हॉस्पिटल बहुत दूर है, ज़्यादा दूर है, कम से कम 3 से 4 घंटे लगते हैं, तो उस टाइम आप क्या कर सकते हैं, आपके घर एरिया जो है, आपका एरिया जो आपके घर के पास मेडिकल शॉप वगैरह होंगी, वहाँ पे पिनेक आयुर्वेदिक नाम की टैबलेट मिलती है जो आपको 2 से 3 घंटे बड़ा दे सकती है, दो से तीन घंटे। अगर आपको सांप काट लेता है पॉइजनस वाला, अगर आपको पहचान आ जाता है कि मेरे को पॉइजनस सांप वाला सांप काट लिया है, तो आपको क्या करना है कि जस्ट आपको ये करना है कि पिनाक आयुर्वेदिक नाम की टैबलेट आ जाती है, पिनाक आयुर्वेदिक, उसको आपको खा लेना है, जिससे आपको 2 से 3 घंटा मिल जाता है, हॉस्पिटल में पहुंच आराम से जा सकते हैं आप 3 घंटे तक। और कभी भी सांप काट ले, जैसे अभी पैर, अगर आपको पैर को काट लेता है
तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, सबसे पहले आप जहाँ पे उसने काट लिया है वहाँ पे कट मार्क नहीं करना है, ब्लेड से कभी कट नहीं करना है। उसके ऊपर पैर के ऊपर पहले क्रिप बैंडेज बांधनी है। क्रिप बैंडेज नहीं होगी तो एक आप कपड़ा ले सकते हैं, कपड़े से आप पूरा बांध ले, टाइट नहीं बांधना है बिल्कुल। अगर टाइट बांधोगे तो ब्लड फ्लो रुक जाएगा, तो इसके लिए टाइट नहीं बांधना है। उसके मतलब एक उंगली रख के ऐसी गैप छोड़ के बांधना है। उसके बाद क्या करना है, उसके ऊपर और एक लकड़ी रखना है, फिर उसके ऊपर क्रिप बैंडेज लगाएं, उसको सपोर्ट मिलना चाहिए उसके लकड़ी से। और जो विक्टिम होता है जिसको स्नेक बाइट होती है, उसको कभी बाइक पे बैठा के नहीं ले जाना चाहिए हॉस्पिटल में, क्योंकि जो उसकी जो बॉडी होती है फिर उसका और ये हो जाता है, उसको मतलब चलने में दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और जो विक्टिम होता है उसको हमेशा कार या एम्बुलेंस में ही लेके जाना चाहिए हॉस्पिटल में। और कौन से हॉस्पिटल में, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में, प्राइवेट हॉस्पिटल में एंटी वेनम अवेलेबल नहीं होता है। और जल्द से जल्द अपने नज़दीकी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाके इलाज कराना चाहिए। और अगर आपको स्नेक का अगर ले सकते हो फोटो या कुछ वीडियो, तो आप लेके उस डॉक्टर को दिखा सकते हो कि अगर आपको जानकारी नहीं है कि इससे आपने काटा है, तो आप उन डॉक्टर को दिखा के आप ये कर सकते हो, ट्रीटमेंट कर सकते हो, प्रॉपर ट्रीटमेंट। और पिनाक आयुर्वेदिक नाम की टैबलेट्स जो जिससे आपको वेनमन स्नेक काट लेता है, तो आपको 2 से 3 घंटे का टाइम मिल जाता है। आराम से आप इजीली डॉक्टर के पास जा सकते हो, वो भी आपको कार में लेट के जाना है। वॉट इफ स्नेक्स एंटर इन योर हाउस, क्या करना चाहिए अगर सांप आपके घर में घुसता है तो क्या करना चाहिए? उसको मारना नहीं चाहिए, क्योंकि सांपों को मारोगे तो एंटी वेनम कहाँ से तैयार होगा? क्योंकि अगर आपको एक वेनम स्नेक ने काट लिया समझो, तो आप उसको मारो मत, क्योंकि उसी से एंटी वेनम बनता है स्नेक का। तो कभी सांपों को मारना चाहिए चाहिए, क्योंकि उन्हीं से अपने को मतलब एंटी वेनम मिलना है, एंटीडोट मिलने वाला है। तो इसके लिए आपको एक स्नेक रेस्क्यूअर को बुलाना है, वो स्नेक रेस्क्यूअर आपके घर के अंदर का सांप रेस्क्यू करके लेके जाएंगे और उसको फॉरेस्ट में आसानी से छोड़ देंगे। अगर आपके पास आपके एरिया का रेस्क्यूअर का नंबर नहीं है, तो प्ले स्टोर पे स्नेक फ्रेंड नाम का ऐप है, पूरे भारत के स्नेक रेस्क्यूअर वहाँ पे रजिस्टर्ड है। आपका एरिया कौन सा है, आप कौन से एरिया में रहते हो, वहाँ पे आप देख सकते हो और कौन से एरिया का स्नेक रेस्क्यूअर कौन है, तो आप उसको कांटेक्ट कर सकते हो, तो आपको पता चलेगा, फिर वो आएगा और रेस्क्यू करके जाएंगे। और तब तक आपको उसके ऊपर नजर रखनी है, सांप के ऊपर। अगर आप स्नेक रेस्क्यू उसको रेस्क्यूअर को कॉल करते हो तो आपको उसके ऊपर ध्यान रखना है, सांप के ऊपर, और उसको कबर्ड्स के नीचे वगैरह घुसने में थोड़ा मतलब देखते रहना है। अगर वो कबर्ड के नीचे घुसता है तो उसको घुसने नहीं देना है। और जैसे आपका स्टोर रूम में घुस जाता है कभी कभार सांप, कभी वो मतलब अंदर हो जाता है, मतलब अंदर घुस जाता है, जैसे लोगों के घरों में ज्यादातर स्टोर रूम में सांप घुसते हैं, तो उसके मूवमेंट के वो अपने को ध्यान रखना है जब तक वो स्नेक रेस्क्यूअर आता नहीं है। और जो आपके फैमिली मेंबर्स है उनको भी थोड़ा सांप से दूर रखना चाहिए, और पेट्स को भी एक मतलब साइड में लेना चाहिए। अगर आपके एरिया में स्नेक रेस्क्यूअर अवेलेबल नहीं है तो आप उसको सांप पकड़ने की कोशिश मत करो, क्योंकि ये एक्सपर्ट का जॉब होता है। इसके लिए ज़्यादा बहुत ज़्यादातर प्रैक्टिस लगती है, ट्रेनिंग लगती है। एक प्रोफेशनल रेस्क्यूअर से आपको ट्रेनिंग लेना पड़ता है, तब जाके आप प्रोफेशनल रेस्क्यूअर बनते हो। ऐसे नहीं कि अगर आपके घर में सांप निकल गया तो आप उसको टच ना करें, वो आपको अगर पता भी है कि वेनमस नहीं है तो अभी भी हाथ ना लगाए, क्योंकि देर आर मेनी स्नेक्स जो एक सरी के दिखते हैं लाइफ में, मतलब जो भारत में बहुत सारे ऐसे सांप है जो एक सरी के दिखते हैं, और जो अल्बिनो स्नेक्स होते हैं वो आप पहचान नहीं सकते, क्योंकि उसका जो क्योंकि उसमें वेनमस कौन सा है, नॉन वेनमस कौन सा है, ये आप नहीं जान सकते। उसके लिए बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस लगती है। तो गलती से भी अगर सांप निकलता है तो उसको खुद हाथ ना लगाए, उसके लिए बहुत प्रैक्टिस लगती है, वो एक एक्सपर्ट का काम है। और अगर आपको उसको अगर आपके एरिया में है ही नहीं अभी रेस्क्यूअर, तो आपको उसको बाहर निकालना, उसको आइडेंटिफाई करना है, तो आप एक सेफ डिस्टेंस से उसको ऑब्जर्व कर सकते हो, उसका शेप, कलर एंड साइज। अगर आप उसके फोटो ले सकते हो
मतलब पास से नहीं लेना चाहिए, थोड़ा दूर से आप फोटो ले सकते हो तो लेना चाहिए, और वीडियो थोड़ा देख सकते हो, अगर कोई रेस्क्यूअर है उसको सेंड करके, मतलब जान पहचान में आपके पास कोई रेस्क्यूअर है तो उसको उस सांप का फोटो भेज के आप उसकी भी जानकारी ले सकते हो कि कौन सा सांप है घर के अंदर। और अगर कोई रेस्क्यूअर की आपको हेल्प नहीं मिलती है तो आपको उस सांप को आप बाहर कैसे निकालेंगे घर से, क्योंकि आपके घर के अंदर तो बैठ गया तो उसको निकालने भी आपको खुद को ही निकालना पड़ेगा क्योंकि रेस्क्यूअर तो नहीं है। और सांप को मारना भी नहीं चाहिए अगर आपके घर के अंदर आता है, क्योंकि सांप है तो हम सब है। तो उसके लिए आपको एक लॉन्ग स्टिक लगेंगी, या फिर आपके पास अम्ब्रेला तो होता ही है सबके पास, आप उससे भी उसको लिफ्ट कर सकते हो, मतलब उसके ऊपर उसको चढ़ा सकते हो थोड़ा, क्योंकि उसका हुक टाइप मेटल रॉड होता है। लेकिन अगर आपके पास मेटल रॉड हो तो उसको एक हुक टाइप ऐसा लगाना चाहिए कि हैंगर जैसा, कुछ हैंगर जैसा उसको ज्वाइन करके उसको लिफ्ट करने की कोशिश करो, क्योंकि आप अम्ब्रेला से करोगे तो अम्ब्रेला से हाथ पे आ सकता है, तो उसको संभाल के करना पड़ता है। और उसको सेफ, मतलब एक थोड़ा सेफ डिस्टेंस पे लेके जाओ, मतलब बाहर निकालो। और सबसे मतलब जो लोग करते हैं, जो मतलब बहुत सारे लोग ऐसे देखे हैं मैंने कि वो क्या करते हैं, अगर घर में सांप निकलता है तो वो क्या करते हैं, उसके ऊपर क्लोथ डालते, कपड़ा फेंक देते और उसको हाथ से पकड़ने की कोशिश करते। तो मेरा ये मतलब बोलना है मुझे कि सांप को हाथ ना लगाओ, ऐसे क्लोथ फेंकने से कुछ होएगा नहीं, क्योंकि अगर वो वेनोमस रहा तो वो क्लोथ फाड़ के भी आपको बाइट कर सकता है, तो ये बहुत डेंजरस होता है, तो उसको हाथ ना लगाए आप। अगर आपके एरिया में स्नेक रेस्क्यूअर नहीं है तो आप उसको लकड़ी से या थोड़ा साइड साइड करके निकाल सकते हैं, लेकिन सांपों को मारिए ना, क्योंकि सांप पर्यावरण में रहना बहुत ज़रूरी है। और रात के अंधेरे में एक वो टॉर्च रखनी चाहिए अपने पास, और कभी कभी सांप रात को भी घर में आता है तो उसके ऊपर टॉर्च मार के नज़र रखनी चाहिए, क्योंकि सांप मतलब जो होता है, वेनमस भी हो या नॉन वेनमस भी, डर को सब तो लगता है, मुझसे भी डर लगता है कभी कभार सांप पकड़ने में, क्योंकि सांप होता ही ऐसा है कि सबसे पहले अपना जो रिएक्शन होता है, अगर सांप अपने घर में निकलता है तो सबसे पहला अपना जो रिएक्शन होता है वो डर, ये अपने को काटेगा। लेकिन ऐसा कुछ होता नहीं है, सांप जब तक आप उसको छेड़ोगे नहीं, उसको कुछ करोगे नहीं, वो आपको नहीं काटेगा। अगर उसको आप बाय चांस उसको टच करोगे तो वो मतलब उसको थोड़ा डेंजर लगेगा, तो वो अटैकिंग मूड में आ जाएगा, लेकिन वो ऐसे आसानी से कैसे आपको बाइट करने की कोशिश नहीं करेगा। अगर आपके अगर एरिया में रेस्क्यूअर का नंबर आपको पता नहीं है तो आप स्नेक फ्रेंड ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, आपके एरिया का रेस्क्यूअर कौन है, कौन से एरिया में कौन सा रेस्क्यूअर है, वहाँ पे आप कौन से एरिया में रहते हो, सब डाल के जानकारी मिल सकती है वहाँ पे। रेस्क्यूअर के अलावा सब जानकारी है, सांपों के बारे में भी जानकारी है स्नेक फ्रेंड ऐप पे, जहाँ पे आपको पता चलेगा कि कौन सा सांप कैसा दिखता है, वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं, उसकी इंफॉर्मेशन भी है थोड़ी थोड़ी, और जो आपको जितनी इंफॉर्मेशन हेल्प कर रही है वहाँ पे। अगर आपको रेस्क्यूअर का नंबर नहीं मिलता है उस ऐप पे तो वहाँ पे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का भी नंबर होता है, उनको भी आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट वालों को जल्द से जल्द कोई रेस्क्यूअर भेजने की कोशिश करेंगे, क्योंकि सांपों को बचाना इस पर्यावरण में बहुत ज़रूरी है। सांप है तो हम सब है, सांपों के कारण ही ये दुनिया चल रही है, क्योंकि ये एक साइकिल है कि जैसे हम एनिमल्स को खाते हैं, मेनी ऑफ द पीपल इट्स गोट एंड चिकन्स, वैसे ही सांप, अगर सांप को खाएंगे, सांप को कोई खाएगा, कभी कभार उसको डर लगता है, तो अगर जैसे अपने अपने को डर लगता है कि सांप अगर घर पे निकल गया तो कैसे, सबको ही डर लगता है, मुझे भी डर लगता था पहले कि सांप देखा तो मैं कैसे डर जाता था, लेकिन अब वो फियर नहीं रहा मेरे इसमें, क्योंकि अब मैं प्रोफेशनल ट्रेंड हो चुका हूँ और मुझे सारे सांपों की जानकारी है, और सांप काटने पर क्या करना चाहिए, उसको कैसे हैंडल करना चाहिए स्नेक बाइट को, और कैसे क्या करना है ये सब मुझे पता है, और कौन सा सांप कितना वेनम छोड़ता है ये सब पता है। और इसके लिए प्रॉपर ट्रेनिंग और बहुत ज़्यादा जानकारी रहनी चाहिए सांपों की, तभी जाके आप मतलब स्नेक रेस्क्यूअर बन सकते हो। इसके लिए बहुत पढ़ना पड़ता है,
ऐसे नहीं है कि एक दो दिन में ये आपको स्टडी पूरी हो जाएंगी. इसके लिए कंटिन्यूस आपको खुद को अपडेटेड रखना पड़ता है कौन सा सांप कब निकला है. जैसा है अभी हाल में फिलहाल टू हेडेड स्नेक निकला था कल्याण में, रसल वाइपर कल्याण में निकला था, मुंबई कल्याण में टू हेडेड स्नेक. उसको आगे से दो सिर थे, कभी पूछ कोई सांपों की टेल और हेड कभी पूछ नहीं होती है. तो सबको ये ध्यान रखिए कि कभी किसी को कोई भी सांप हो तो उसको आगे और पीछे से कभी मुंह नहीं होते. और ये जो सांप होते हैं वो भी डरते हैं, हमें भी डर लगता है सांपों से. तो उसको बेवजह ये मत कीजिए, डिस्टर्ब मत कीजिए और खुद पकड़ने की ना कोशिश कीजिए जब तक आप ट्रेनिंग प्रॉपरली नहीं लेते हो. या फिर कभी अगर आपको ट्रेनिंग लेना है आपके नज़दीकी रेस्क्यूअर से ट्रेनिंग लो, वो आपको सिखाएंगे कैसे सांप पकड़ना रहे. ग्लव्स और क्लोथ या टोंग से आप नहीं पकड़ना सकते. थैंक यू. गुड इवनिंग टू वन एंड ऑल. आई एम डॉक्टर शिरीन इकबाल. As Dr. Advait Bagare sir has already introduced me in the beginning of this webinar, thank you sir for your kind words of introduction. Thank you Sarab, and congratulations to you for your clear and effective presentation. It gives me a profound sense of pride to say that our today's resource person for webinar is a student of BSc second year. Sarab, you have covered almost all the aspects of today's webinar topic and have done justice as a presenter. You have excelled in your performance though a student. You have dealt in detail about the identification of different types of snakes and their morphology excellently. The presentation was self-explanatory on the non-venomous, semi-venomous and venomous snakes with their bites, symptoms, first aid, rescue and release. Your presentation will definitely enrich the knowledge of all the participants of this webinar, especially the students. I really appreciate your efforts. Well done, Sarab. Thank you, ma'am. You're welcome. Thank you. Now, a question and answer session is there. Many questions are there from the participant side, but due to short of time, we have to see how many questions we can cover. So, are you ready, Saurav, for this question and answer session? Yes, ma'am. Shall we proceed with them? Yes, okay, thank you. So the first question that has come from one of the participants is, how many snakes have you captured and released up till now? Ma'am, up till now I have rescued more than 1,000 snakes, including venomous, non-venomous and semi-venomous snakes. It's really great. At this age, you have rescued more than 1,000 snakes. Very good. Next question for you, Saurav. How did you capture all these snakes which you have shown in your presentation? Yes, ma'am. I have rescued all these snakes which are shown in presentation and many other non-venomous snakes also. It's really amazing. At this age, you are doing such a great and difficult work. Now, another question from one of the participants is, does the snake drink milk? It is an interesting question. No, ma'am. Actually, snake never drink milk. There is a reason, because the digestive enzyme which is found in human body is not found in snakes. And also if snake tastes the milk,
the snake will suffer from pneumonia disease, or after some time it will die also. So in my view, that people should not give drink to, or in Nag Panchami people mostly used to give milk to snakes, but it's actually wrong not to give snake. Okay, thank you, sir. So thank you, sir. Good explanation. Welcome, ma'am. Now another question. How will you rescue the snake hiding in a hole? Actually, ma'am, if the snake is hiding itself in a hole, yes. So bowl or horos, I will see first of all if the snake is looking from upside or not. If it has gone deep inside the hole, so I will pour water in it. That snake can come easily out, and I can rescue it easily from the holes. Okay, thank you, sir. One more question for you. Do snakes have ears? No, ma'am. Snakes did not have ears. Okay. Then how the snakes start dancing when music is played, that is beam, how it happens? It never dance on beam. If that many of people think that the snake dance on beam, but yes, it never say. If you take a black color cloth and stand in front of snake, okay, it, if you move it the way you are standing, the snake will also move its body, just because of he thinks there is some danger, so it make its body to move. So people okay. think that it's an dance. That is not a dance. Okay, thank you, Sarah. The next question, does the snake die after biting a person? No, ma'am. Snake never dies after biting a person. It never dies. Yes. It never dies. Okay. Thank you, Sarah. And this is the last question for you. What interesting experience you have faced while rescuing the snake? You can share with us. There are many interesting experiences, such as when the snake is aggressive. We feel very exciting when the snake is very aggressive. It stands, it means it hit, sometimes the cobra raises its hoods and stand in front of us. And some of the snake break their tail. When we try to rescue them, they break their tail. By hand, if we try, they break their tail. And there are many experiences when we see people's also very scared. They make very noise when at the time of rescue. They just see if there is a small snake, then also people makes very noise. And it makes sometimes laugh also, and interesting experiences also. Thank you, Saurabh. Thank you, ma'am. Thank you very much. Thank you to all of you. And with this, we have come to the end of the question and answer session. Now, I will invite Ms. Maria Khan, a student of BSc final year, to propose a vote of thanks. Maria Khan, please. Thank you, ma'am. A very good evening to all. Honorable Principal Dr. K.D. Thomas Sir, respected Head of Zoology Department Dr. Advait Bhagadi Sir, Dr. Shirin Iqbal Ma'am, Assistant Professor of Zoology Department, and all the participants. It is indeed a great privilege to have been asked to propose the vote of thanks on this occasion. I, Maria Fatima Khan of SFS College, take this opportunity to extend my sincere gratitude and thanks on behalf of all the students and of Zoology Department and members of Zoology Association PERS, as well as our teachers, Dr. Bhagadi Sir and Dr. Shirin Iqbal Ma'am,
to our principal, Dr. K.D. Thomas Sir, for his kind support and encouragement to organize this webinar. I'm very grateful to you, sir, for your valuable and inspiring words. It gives me an immense pleasure to thank Mr. Saurabh Satpute for his wonderful presentation on identification, release, and rescue of snakes. In spite of being a student, Saurabh, you have thrown light on every aspect of the topic and enhanced our knowledge. The presentation was very interesting and informative. Congratulations to you, Saurabh, for your wonderful presentation. I express my sincere thanks to Dr. Bhagadi Sir, HOD of Zoology Department, and Dr. Shireen Iqbal Ma'am, Assistant Professor of Zoology Department, for their constant hard work, help, support, encouragement, inspiration, and guidance from time to time for making this event successful. Thank you, sir. Thank you, ma'am. I thank our teachers, Roger John Sir, Dilip Sadhankar Sir, Bhushan Vanjari Sir, and Ritika Vanjari Ma'am for providing all the technical support required for such an online venture. And I am very grateful to all the non-teaching staff for their support, for the logistic support. And last but not the least, thank you to all the participants who found time despite of their busy schedule to participate and encourage us. Without you all, this webinar would never have been possible. Thank you once again for making this webinar a grand success. Thank you so much.